भाइयों, आज मैं उन लोगों के लिए बताऊंगा जिनको नींद में खर्राटे आते हैं और दूसरों की भी नींद खराब करते हैं। खर्राटे रुकते नहीं हैं, खर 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 मचाते हैं। खर्राटे के लिए बहुत अच्छा उपाय बता रहा हूँ, इसे करेंगे तो आपके खर्राटे आने पूरे बंद हो जाएंगे। आपको क्या करना है, 2 इलायची पीस लें और ये पीस करके पानी, गर्म पानी में डाल के नहीं पीस करके उसे पी जाए खाली पेट। इस तरह रात को आपको 2 इलायची लेनी है, पीस करके गर्म पानी में डाल के शाम को पी जाए। आप इस तरह से लगातार 10-15 दिन करेंगे तो आपके खर्राटे आ रहे थे, जो आवाज़ें आ रही थी वो बंद हो जाएगी, खर्राटा आना पूरा ठीक हो जाएगा। भाइयों फिर देख लिए, 2 इलायची लेनी है केवल, इनको पीस के आधा गिलास गर्म पानी में डाल के पीना है सुबह और शाम। 8-10 दिन कर लीजिए, खर्राटे बंद हो जाएंगे। भाई मेरी वीडियो पसंद आए तो फॉलो करिए, लाइक करिए, धन्यवाद।